क्या तुमने सोचा जब किसी को उबासी लेते देखते हैं तो हमें भी उबासी क्यों आ जाती है? ये रिश्ता क्या कहलाता है? तो देखो, पहले तो साइंटिस्टों ने यह बोला कि यह बड़ी सिंपल सी चीज है। हम इंसान बंदरों से बने हैं और बंदरों के दिमाग में एक स्पेशल टाइप का मिरर न्यूरॉन होता है जिससे वो नकल करते हैं। तुमने भी देखा होगा ना, बंदर नकल करने में एक्सपर्ट होते हैं। तो यही चीज इवोल्यूशन के साथ हमारे अंदर भी आ गई। हमारे दिमाग में भी मिरर न्यूरॉन है और ये चीज सिर्फ उबासी में ही काम नहीं आती। जब हम किसी को हंसता हुआ देखते हैं तो हम भी हंसने लगते हैं, इमोशनल देखते हैं तो हम भी इमोशनल हो जाते हैं। इनडायरेक्टली जाने अनजाने में हम लोग एक दूसरे की कॉपी करते रहते हैं, पर फिर भी दूसरे को देखते ही हमें उबासी क्यों आ जाती है? देखो, इसका कोई पक्का कारण तो आज तक नहीं मिला, पर एक बात है, इंसान एक नंबर का नकलची है।